अगर तुम्हें कभी अजीब सी चीज दिखाई दे तो गलती से भी इसे पकड़ने की गलती मत करना। लेकिन क्या इसे छूना खतरनाक है? तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो अगर आपको भी ये कैट प्यारी लगती है, नहीं तो ये मक्कड़ आपको काट लेगा। आजकल लोगों को समुद्र के आसपास ये अजीब सी चीज देखने को मिल रही है। दरअसल इसे बास्केट स्टार कहा जाता है, जो कि एक जेलीफिश की प्रजाति है। ये दिखने में इतना शानदार लगता है कि कुछ लोग इसके साथ वीडियो बनाने लग जाते हैं। लेकिन अगर तुमने इसे गलती से भी छू लिया तो डरने वाली कोई बात नहीं, क्योंकि ये इंसानों को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता।